Hello everyone, welcome you all on our online lecture series on element of machine design subject. In last lecture we have discussed type of stresses which are developed on power screw, and in this lecture we will discuss design of screw jack in which different parts are there. Here in this figure you can see that there are different six parts and we have to design all these parts. First one is a screw spindle which is having a square thread, this vertical portion. Second point is a nut and collar. Third one is a head at the top of screw spindle, this section, and we have to calculate its diameter. Fourth section is a cup at the top of head for the load. This section is called as a cup section, and we have to design for the cup section also. In cup section we have to calculate its diameter, that is D5. Then the next part is body of screw jack. This section is called as a body section, and we have to calculate its thickness as well as total height. And the last part, that is the handle or tommy bar. This portion is called as a handle, and we have to calculate its DH, that is the diameter and effective length. Now we will discuss one by one, and the first point is design of screw, which one is a horizontal. This section is having square threads, and the diameter of the threads are DC, DO and D. This section is called as a screw section which is having square thread on its periphery, and the diameter of that screw are DC, that is core diameter, DO, that is outer diameter, and D diameter, that is mean diameter of screw. And we have to calculate all these diameter one by one. For that purpose, the first point in design of screw is finding the core diameter of screw by considering direct compressive stress induced on screw, and it is given by sigma c. Sigma c means compressive loads, and the formula of same is equal to W upon area. W here is the weight on cup section. This is the W. Now you have to draw this diagram in your notebook also, so you can able to determine all the design procedure. After that we will put the value of area, and the equation becomes W divided by pi by 4 D square, and here D is nothing but DC, that is core section of screw. And by putting the value of sigma c and W which is given in problem, we can able to determine value of sigma c. Jab hum yahan pe sigma c aur W ki value jo numerical mein di hai wo hum yahan pe put karenge is equation mein, tab हमें DC की वैल्यू मिल जाएगी. देन टू डिटरमाइन द वैल्यू ऑफ DO वी हैव इम्पेरिकल रिलेशन, एंड दिस इम्पेरिकल रिलेशन इज DO इज इक्वल टू DC डिवाइडेड बाय 0.84. इस इम्पेरिकल रिलेशन का यूज करके हम DO ये डिटरमाइन करेंगे. DO की वैल्यू यहाँ पे आने के बाद में D, दैट इज मीन डायमीटर, ये फाइंड आउट करना है. और डी, ये डायमीटर फाइंड आउट करने के लिए हम ये दोनों भी इक्वेशन, दैट इज डी सी एंड डी ओ, इन दोनों का यूज़ करेंगे. इनके एडिशन डी ओ प्लस डी सी डिवाइडेड बाई 2, दैट मीन्स मीन डायमीटर इट इज़ इक्वल टू डी. अब यहाँ पे हमारे पास तीनों भी डायमीटर है. फर्स्ट वन इज़ अ डी सी, देन डी ओ एंड आफ्टर डी. यहाँ पे डी ओ डायमीटर ये फाइंड आउट करने के लिए हम एक इम्पेरिकल रिलेशन भी यूज़ कर सकते हैं, एंड उस इम्पेरिकल रिलेशन को हम यहाँ पे लिख लेंगे. डी सी इज इक्वल टू डी ओ माइनस पी, एंड पी इज नथिंग बट पिच ऑफ स्क्रू. ओके, अब यहाँ पे तीनों डायमीटर फाइंड आउट करने के बाद में ये जो डायग्राम है
इसे हम अच्छी तरह से समझ लेते ताकि हमें टी दैट इज टॉर्क ये डिटरमाइन करने में कोई दिक्कत ना हो। अब ये जो हैंडल है, इस हैंडल को हमने जब क्लॉकवाइज डायरेक्शन में रोटेट करते, क्लॉकवाइज डायरेक्शन में रोटेट करने के बाद में ये स्क्रू जो है इसकी मूवमेंट अपवर्ड डायरेक्शन में होती है और कप पे जो भी लोड है डब्ल्यू लोड ये लिफ्ट होता है अपवर्ड डायरेक्शन में। ओके, तो जो लोड डब्ल्यू है उसे अपवर्ड डायरेक्शन में लिफ्ट करने के लिए हमें क्लॉकवाइज डायरेक्शन में इस हैंडल को रोटेट करना है। पर जब हम इस हैंडल को रोटेट करेंगे तब यहाँ पे जो फोर्स लगने वाला है, जो एफर्ट लगने वाला है, वो एफर्ट होगा पी, और वो जिस पार्ट पे परपेंडिकुलर डायरेक्शन में लगेगा तब ये फोर्स इनटू परपेंडिकुलर डायरेक्शन ये होगा टॉर्क। ओके, तो जो भी फोर्स हम ये स्क्रू पे या स्क्रू सेक्शन पे लगा रहे हैं परपेंडिकुलर पे तब वो हो गया टॉर्क। और किस लिए टॉर्क हो गया? टू लिफ्ट द स्क्रू और टू लिफ्ट द लोड। ओके, अब यहाँ पे ये जो टी वन है, ये टी वन हमने किस लिए यूज़ किया? टू लिफ्ट द लोड। ओके, सिमिलरली जब इस कप को हम अपवर्ड डायरेक्शन में लिफ्ट करेंगे उसके बाद में ये डाउनवर्ड डायरेक्शन में भी हमें लेके आना है, तब इस हैंडल को हम एंटी क्लॉकवाइज डायरेक्शन में रोटेट करेंगे और उसके लिए भी हमें टी दैट इज टॉर्क लगने वाला है। और इन दोनों का भी जो एक्सप्रेशन है वो हमने लास्ट लेक्चर में देखा था और आज इस लेक्चर में भी हम वो दो एक्सप्रेशन यहाँ पे डिस्कस करेंगे। सो फर्स्ट टॉर्क हम लेंगे टी वन टॉर्क, दैट मीन्स द टॉर्क रिक्वायर्ड टू रेज द लोड। ओके, जब हम क्लॉकवाइज डायरेक्शन में रोटेट करेंगे तो लोड लिफ्ट करने के लिए जो टॉर्क लगने वाला है हम उसका एक्सप्रेशन देखेंगे, एंड दैट इक्वेशन इज इक्वल टू डब्ल्यू इंटू टैन ऑफ फाइ प्लस अल्फा इंटू डी बाय टू। यहाँ पे डी बाय टू दैट मीन्स रेडियस। ओके, और ये जो प्लस साइन है, इंस्टेड ऑफ प्लस साइन अगर हमने माइनस साइन यूज कर ली तो ये क्या हो जाएगा? देखिए यहाँ पे हमने लिखा प्लस साइन, यहाँ पे हमने लिखा माइनस साइन। जब हम टॉर्क टी अप्लाई करेंगे तब लोड लिफ्ट होगा, और जब हम माइनस साइन यूज करेंगे और टॉर्क टी अप्लाई करेंगे तब ये जो लोड लिफ्ट हो चुका है वो अभी डाउनवर्ड डायरेक्शन में हम मूव करेंगे। मतलब क्लॉकवाइज डायरेक्शन में रोटेट करने के बाद में लिफ्ट करने के लिए हम जो इक्वेशन यूज़ करें उसमें पॉजिटिव साइन यूज़ करेंगे, और जो लोड है जो लिफ्ट हो चुका है उसको डाउनवर्ड डायरेक्शन में आने के लिए हम माइनस साइन यूज़ करेंगे, और जो भी लोड जो भी टॉर्क आएगा वो टॉर्क रहेगा टॉर्क रिक्वायर्ड टू लोअर द लोड। ओके, ये दो इक्वेशन हो गए, और इस इक्वेशन को हम आज इस डिज़ाइन प्रोसीजर में सिर्फ पॉजिटिव डायमेंशन में ही लेंगे, दैट मीन्स पॉजिटिव साइन। ओके, तो यहाँ पे हमने पॉजिटिव साइन ले ली, और ये जो डी डायमीटर है अभी हमने फाइंड आउट किया था, डी इज इक्वल टू डी ओ प्लस डी सी डिवाइडेड बाई टू। और यहाँ पे इक्वेशन में सारी चीज़ें पुट करने के बाद में हमें टी वन की वैल्यू मिल जाएगी। ओके, ये टी वन की वैल्यू मिलने के बाद एक्चुअल हमारे डिज़ाइन प्रोसीजर शियर स्ट्रेस कंडीशन के लिए और कॉम्प्रेसिव स्ट्रेस कंडीशन के लिए यहाँ से स्टार्ट होती है। ये दो पॉइंट आपको डिटरमाइन हमेशा हर एक प्रॉब्लम में करने हैं। तब यहाँ पे हम फर्स्ट पॉइंट लिख देंगे शियर स्ट्रेस ड्यू टू टॉर्क, और अभी शियर स्ट्रेस का ये जो फॉर्मूला है ये हमने शाफ्ट के प्रॉब्लम में भी देखा था, दैट इज टी इज इक्वल टू पाई बाय 16 इंटू टाउ, दैट इज शियर स्ट्रेस मल्टीप्लाई बाय डी क्यूब, एंड हियर द वैल्यू विच वी यूज डी इज ऑलवेज डी सी, दैट इज कोर डायमीटर। ओके, तो ये जो टी हमने यहाँ से फाइंड आउट किया है यहाँ पे हम पुट कर देंगे और इसको यहाँ पे टी वन डिनोट कर देंगे। टी वन की वैल्यू हमने पुट कर दी पाई बाय 16, ये कॉन्स्टेंट है, देन और डी सी की जो वैल्यू है लास्ट एक्सप्रेशन में हमें हमने डिटरमाइन की थी वो यहाँ पे हम पुट कर देंगे, और टाउ की वैल्यू हम यहाँ से फाइंड आउट करेंगे। और ये जो शेयर स्ट्रेस की वैल्यू है ये अभी हम क्रॉस चेक करने के लिए यूज़ करेंगे, और चेक करने के लिए कौन से कंडीशन में चेक करना है? हमें दो कंडीशन में हमें चेक करना है। फर्स्ट वन इज़ अ मैक्सिमम प्रिंसिपल स्ट्रेस थ्योरी, एंड सेकेंड वन इज़ अ
maximum shear stress theory. And we have the expression for both the cases. Our first one is a maximum principal stress theory. Okay, and for that we will write sigma c max. This is equal to maximum principal stress theory, and you have to write all these points in your notebook carefully. So the sigma c max is equal to half into bracket sigma c plus root of sigma c square plus 4 times of tau square. Okay, now you have to put the value of tau and sigma c which we have calculated previously. Okay, यहाँ से हमें सिग्मा सी मैक्स इसकी वैल्यू मिल जाएगी. ओके, तो ये वैल्यू हम फाइंड आउट करेंगे. ये वैल्यू हो गई मैक्सिमम प्रिंसिपल स्ट्रेस थ्योरी की, और सेकेंड पॉइंट है मैक्सिमम शियर स्ट्रेस थ्योरी, एंड वी विल राइट हियर टाउ फॉर शियर स्ट्रेस एंड मैक्सिमम थ्योरी. ओके, एंड द एक्सप्रेशन फॉर दिस इज हाफ इंटू root of under root of sigma c square plus 4 times of tau square. यहाँ पे sigma c इसको जब हम eliminate करते हैं, इसको cancel करते हैं, तब ये expression हो गया tau max का, that is maximum shear stress theory का. ये आपको याद करने के लिए भी आसान हो जाएगा. अब यहाँ से भी हम sigma c को और tau की value put करेंगे, और tau max that is maximum shear stress theory इसकी वैल्यू डिटरमाइन करेगी. अब हमने दो वैल्यू फाइंड आउट कर ली. फर्स्ट वन इज अ सिग्मा सी मैक्स एंड सेकेंड वन इज अ टाउ मैक्स. ओके, अब चेक करना है हमें सेफ कंडीशन. सेफ कंडीशन चेक करने के लिए ये दोनों भी वैल्यू लेस देन और इक्वल टू होनी चाहिए. किससे? अलाउएबल स्ट्रेस से, और इसे बोलेंगे हम डिजाइन स्ट्रेस. जो कि प्रॉब्लम में गिवन रहता है, इस डिजाइन स्ट्रेस से जो हमने वैल्यू फाइंड आउट की है, ये दोनों भी वैल्यू मिनिमम होनी चाहिए. अगर मिनिमम नहीं होती तो ये सेफ कंडीशन नहीं है. तो फिर हम क्या करेंगे, सिग्मा सी और सिग्मा टाउ की वैल्यू हमें चेंज करनी पड़ेगी, एंड अकॉर्डिंग टू दैट डायमीटर भी हमें चेंज करना पड़ेगा. डायमीटर कौन से? डी सी, डी डायमीटर, ये दोनों भी चेंज करना पड़ेगा, क्योंकि डी सी ये डायमीटर हमने कोर डायमीटर लिया था, और डी डायमीटर हमने टॉर्क के इक्वेशन में यूज किया था. ओके, तो सेफ कंडीशन चेक करने के लिए हमने क्या किया, सिग्मा सी मैक्स एंड टाउ मैक्स ये दोनों भी मिनिमम होने चाहिए डिजाइन और अलाउएबल स्ट्रेस से. ये हो गई फर्स्ट डिजाइन प्रोसीजर. अभी यहाँ पे सेकेंड स्टेप आएगी, डिजाइन ऑफ नट. और ये जो डिजाइन ऑफ नट है, इसको हम डायग्राम में भी यहाँ पे देखेंगे. दिस सेक्शन इज कॉल्ड एज नट सेक्शन, दिस हैचिंग सेक्शन, एंड वी हैव टू डिजाइन दिस सेक्शन. अब यहाँ पे इसकी हाइट हमें प्रोवाइड की है, एंड दिस हाइट इज एच हाइट. और ये कितनी है, ये हमें डिटरमाइन करने के लिए हम कंडीशन लेंगे बियरिंग प्रेशर की, बियरिंग प्रेशर ऑन नट. तो ये हाइट कितनी होती है, ये हम स्टार्ट देखते हैं. यहाँ पे देखिए, जो भी नट सेक्शन पे ये थ्रेड्स है, हाउ मेनी थ्रेड्स आर एंगेज्ड इन नट. ओके, ये हो गया क्वांटिटी एन, कितने थ्रेड्स अभी स्क्रू के नट में एंगेज हो गए. ओके, और उसके बाद में उन थ्रेड का पिच कितना है, सारे थ्रेड का जो पिच है, वो पिच की वैल्यू हमने यहाँ पे एन ले ली. सो नंबर ऑफ थ्रेड्स मल्टीप्लाई बाय पिच ऑफ थ्रेड्स, ये हो गई हाइट एच, हाइट एच. अब यहाँ पे हाइट एच फाइंड आउट करने के लिए हमने ये इक्वेशन तो ले लिया, पर पिच हमारे पास है, प्रॉब्लम में तो हमें पिच दिया जाएगा. अगर नहीं दिया जाता तो डिज़ाइन मैनुअल से हम डायमीटर से पिच भी निकाल लेंगे, पर यहाँ पे नंबर ऑफ थ्रेड्स कितने एंगेज है ये हमें निकालना है. और ये निकालने के लिए हमें बियरिंग प्रेशर ऑन नट, ये कंडीशन हम यहाँ पे लेंगे, और उसका इक्वेशन से हम एन की वैल्यू डिटर. तो बियरिंग प्रेशर जब हम कंसिडर करते तो ये हो गया पी बी इज इक्वल टू डब्ल्यू डिवाइडेड बाय पाई बाय फोर इन ब्रैकेट डी ओ स्क्वायर माइनस
dc square multiply by n. ओके, तो यहाँ पे n वैल्यू हम कैलकुलेट करेंगे बाय पुटिंग वैल्यू ऑफ pb बेरिंग प्रेशर w do एंड dc विच वी हैव कैलकुलेट इन फर्स्ट इक्वेशन. और ये सारे इक्वेशन, ये सारी वैल्यू हम इस इक्वेशन में पुट करेंगे और n की वैल्यू डिटरमाइन करेंगे. जब हमें n की वैल्यू मिल जाएगी तब हम पीच को मल्टीप्लाई करेंगे उस वैल्यू से और ये वैल्यू हमें मिल जाएगी एच वैल्यू, दैट इज हाइट ऑफ नट. ये हो गया फर्स्ट डिज़ाइन स्टेप ऑफ नट. देन सेकेंड पॉइंट इज डिज़ाइन और चेक फॉर शियर स्ट्रेस कंडीशन. तो चेक हमें किस चीज़ के लिए करना है? शियर स्ट्रेस कंडीशन के लिए करना है. और ये हमें स्क्रू के लिए भी करना है और ये हमें शियर स्ट्रेस कंडीशन नट के लिए भी करना है. तो हम फर्स्ट पॉइंट लेंगे शियर स्ट्रेस इन स्क्रू एंड फॉर्मूला फॉर दैट इज इक्वल टू डब्ल्यू डिवाइडेड बाय पाई इन टू डी सी. एज दिस इज अ स्क्रू सो वी विल यूज डी सी, दैट इज कोर डायमीटर, मल्टीप्लाई बाय टी इन टू एन विच वी हैव कैलकुलेट इन प्रीवियस इक्वेशन. नाउ कैलकुलेट द वैल्यू ऑफ डी सी बाई यूजिंग दिस एक्सप्रेशन एंड द सेकेंड एक्सप्रेशन इज फॉर शेयर स्ट्रेस फॉर नट. ओके, एंड द एक्सप्रेशन इज द सेम, ओनली द चेंजेस इन डायमीटर. हियर आई विल राइट द पाई इन टू डी ओ. एज दिस सेक्शन इज हैविंग द इंटरनल थ्रेड्स सो वी विल यूज डी ओ डायमीटर, मल्टीप्लाई बाय टी इन टू मल्टीप्लाई बाय एन. ओके, तो यहाँ से भी हम टी टाउ एन, दैट इज शियर स्ट्रेस फॉर नट, ये दोनों भी कैलकुलेट करेंगे. और टाउ एस एंड टाउ एन ये दोनों भी वैल्यू है, ये हमें चेक करनी है. और चेक करने के लिए भी सेम कंडीशन है जो हमने मैक्सिमम प्रिंसिपल स्ट्रेस थ्योरी और शियर स्ट्रेस थ्योरी के लिए ली थी. तो ये दोनों भी वैल्यू मिनिमम और इज इक्वल टू होनी चाहिए अलाउएबल शियर स्ट्रेस के लिए, शियर स्ट्रेस से. ओके, टाउ डी से ये दोनों भी वैल्यू कम होनी चाहिए. जब ये दोनों भी वैल्यू कम होती है तब हमारी डिज़ाइन प्रोसीजर ये वैलिड है, ये हमने चेक कर लिया. इसके बाद में सेकेंड स्टेप है, सेकेंड डिज़ाइन प्रोसीजर, दैट इज डिज़ाइन ऑफ नट कॉलर. डिज़ाइन ऑफ नट कॉलर. ओके, तो अब यहाँ पे आप आपकी नोटबुक में ये पॉइंट लिख लीजिए, डिज़ाइन ऑफ नट कॉलर. और ये जो सेक्शन है हमने डायग्राम में भी देखा था, इट लुक्स लाइक दिस सेक्शन एंड दिस इज कॉल्ड एज स्क्रू पार्ट. अब यहाँ पे इसका जो डायमीटर है ये मैक्सिमम डायमीटर ये होगा डी टू डायमीटर, इसे हम अलग कलर से रिप्रेजेंट करते हैं. ये होगा डी टू डायमीटर, कैपिटल डी टू. देन दिस डायमीटर इज कॉल्ड एज डी वन डायमीटर, कैपिटल डी वन डायमीटर. ये दोनों भी डायमीटर हमें फाइंड आउट करने हैं. और इसकी जो थिकनेस है, ये जो थिकनेस है ये हो गई टी वन थिकनेस. ओके, तो इसे कैलकुलेट करने के लिए हम कंडीशन, फर्स्ट कंडीशन लेंगे. यहाँ पे लिखते हैं फर्स्ट कंडीशन, कंसीडर द टीयरिंग ऑफ नट ड्यू टू टेंसाइल स्ट्रेस. ये जो नट है ये टीयर होता है ड्यू टू टेंसाइल स्ट्रेस. ये कंडीशन लेने के बाद में टेंसाइल स्ट्रेस का फॉर्मूला हमें पता है, सिग्मा टी फॉर नट इज इक्वल टू W डिवाइडेड बाय एरिया. एंड नाउ द एरिया फॉर नट इज इक्वल टू पाई बाय 4 इंटू डी वन स्क्वेयर माइनस डी ओ स्क्वेयर, बिकॉज द नट सेक्शन इज दिस वन एंड वी हैव टू कैलकुलेट दिस सेक्शन. सो द स्क्रू पार्ट और द इंटरनल थ्रेड पार्ट गेट इलिमिनेटेड और गेट सब्ट्रैक्टेड फ्रॉम द आउटर डायमीटर. सो वी विल यूज डी वन स्क्वेयर माइनस डी ओ स्क्वेयर. ओके, एंड दिस फॉर बाय यूजिंग दिस फॉर्मूला वी कैन एबल टू डिटरमाइन द वैल्यू ऑफ डी वन. ये हो गई फर्स्ट कंडीशन. सेकेंड पॉइंट इज कंसिडर द क्रशिंग ऑफ नट एंड कॉलर. जो नट एंड कॉलर है ये दोनों भी क्रशिंग कंडीशन में हमें यहाँ पे चेक करनी है और इससे डी टू डायमीटर हमें फाइंड आउट करना है. तो क्रशिंग कंडीशन के लिए सिग्मा सी फॉर नट हम यूज़ करेंगे. और यहाँ पे द चेंज इन ओनली एरिया डब्ल्यू अपॉन
area, and we know that the formula for area is equal to pi by 4 into d square. But here we have to only concentrate on the diameter which is in a crossing, and the diameter here is the maximum diameter, that is d2 diameter minus d1 diameter. Okay, so I will write here d2 square minus d1 square. Now to put the value of d1 which we have calculated in previous equation, by putting this value we can able to determine value of d2, that is collar diameter. And the third point for design of nut collar is, consider the shearing of nut collar, and for that shearing stress is tau, S for nut section, which is equal to W divided by pi into d1 into t1. And by using this expression we can able to determine the value of t1 by putting the value of d1, w and tau. Okay, all these points are under the design of nut collar. Only the change in area. After that, third step is a design of screw head, that is spindle head, this section. And by this design we can able to determine the value of diameter, that is d3 and d4. And for that purpose we are having the empirical relation, and the empirical relation is diameter of head, that is for d3 diameter it is equal to 1.75 times of do, which we have calculated in first expression. And d4 diameter, that is diameter of curved section, is equal to d3 divided by 4, which we have calculated here from here. Okay, by using these two empirical relation we can able to design the screw head. After that, the fourth step or the fourth design point is to find the torque to overcome due to friction at the top of screw, or the collar friction. We have solved some equations in or some numerical in Tom subject and in bearing or brick chapter, and in which we have used two conditions. First one is a uniform pressure condition and uniform wear condition. Okay, and in this point also, to determine the torque we have to check by uniform pressure condition and by uniform wear condition also. So we will take first by using uniform pressure condition, and the equation for that is 2 by 3 into mu into w in a bracket r3 cube minus r4 cube divided by r3 square minus r4 square. And by putting the all the value, that is w, mu and r3 and r4, we can able to determine value of tc, that is torque to overcome due to friction by uniform pressure condition. And then we have the second expression by assuming uniform wear condition, and equation for that is a tc is equal to mu into w into r, and where r is equal to r3 plus r4 divided by 2. This is the equation for r, and we have to put here we will get the value of tc by uniform wear condition. अब यहाँ पे इन दोनों का जो यूज़ है वो दोनों का यूज़ हमें डिज़ाइन ऑफ हैंडल में यूज़ होगा. ओके, क्योंकि जो भी हम टॉर्क अप्लाई कर रहे हैं वो टॉर्क कितना रहेगा, फर्स्ट T1 टॉर्क विच इज़ कैलकुलेटेड बाय एक्सप्रेशन W tan इन अ ब्रैकेट 5 माइनस 5 प्लस अल्फा एंड डी बाय 2. ओके, तो इसे हम प्लस करेंगे TC से, क्योंकि जो भी वियर कंडीशन है वो वियर टॉर्क ये भी हमें कंसिडर करना है, और इससे भी जो टॉर्क निकलेगा ये होगा टोटल टॉर्क.
और ये टोटल टॉर्क हमें हैंडल डिज़ाइन करते वक्त यूज़ करना है। तब ये फिफ्थ पॉइंट ये हो गया डिज़ाइन ऑफ हैंडल। तो अब हम फिफ्थ पॉइंट देखेंगे, ये हो गया डिज़ाइन ऑफ हैंडल, HAN हैंडल। ओके, तो इसके डिज़ाइन के लिए दो पॉइंट डिज़ाइन करने। फर्स्ट वन इज़ अ लेंथ एंड सेकेंड वन इज़ अ डायमीटर। ओके, लेंथ यूज़ करने के लिए हम टॉर्क कितना देना पड़ेगा वहाँ पे उस रॉड पे, ये हम कैलकुलेट करेंगे। टी टोटल इज इक्वल टू टी वन प्लस टी सी। ओके, और जो भी फोर्स हम उस रॉड पे अप्लाई करेंगे, अगर वो मैन्युअली फोर्स अप्लाई करते तो वो होगा 300 न्यूटन टू 400 न्यूटन की रेंज की अंदर। ओके, और उससे ये जो लेंथ है, लेंथ ऑफ दैट इज इफेक्टिव लेंथ ऑफ रॉड, ये हो जाएगी टी ऑफ दैट इज टॉर्क टोटल डिवाइडेड बाय लोड विच इज 300 न्यूटन टू 400 न्यूटन। ओके, इन बिटवीन हम एक लोड यहाँ पे लेंगे और उसे डिवाइड कर देंगे टॉर्क से। ओके, तो इससे हमने LE लेंथ फाइंड आउट कर ली। और जो लेंथ ऑफ हैंडल है ये तो हो गई ग्रिपिंग लेंथ, यहाँ पे हम चेक करेंगे L इज इक्वल टू LE, जो भी हमने लेंथ यहाँ पे फाइंड आउट की है उसको हम ग्रिपिंग लेंथ इसको ऐड करने के, और ये हो गई लेंथ ऑफ हैंडल। ओके, ये हो गया फर्स्ट पॉइंट फॉर डिज़ाइन ऑफ हैंडल। जो सेकेंड पॉइंट है उसमें हम DH दैट इज डायमीटर ऑफ हैंडल, ये हमें फाइंड आउट करना है। और ये फाइंड आउट करने के लिए हम कंसिडर करेंगे हैंडल पे बेंडिंग मूवमेंट, ये अप्लाई होगा। तो बेंडिंग स्ट्रेसेस जो है, बेंडिंग स्ट्रेसेस का फॉर्मूला हमें पता है, दैट इज सिग्मा बी इज इक्वल टू एम अपॉन जेड, एंड जेड इज नथिंग बट हियर इक्वेशन फॉर जेड इज पाई बाय 32 डी एच क्यूब। ओके, दिस इज द इक्वेशन फॉर जेड दैट इज आई वाई वाई डिवाइडेड बाय वाई सेक्शन। ओके, एंड आफ्टर पुटिंग द ऑल वैल्यू वी कैन एबल टू डिटरमाइन डी एच फ्रॉम दिस इक्वेशन, एंड हाइट ऑफ हेड दैट इज एच इज इक्वल टू टू टाइम्स ऑफ डी एच। जो भी यहाँ से वैल्यू आएगी उसे हम जब मल्टीप्लाई बाय टू करेंगे तब ये हो जाएगी हाइट ऑफ हेड। एंड द लास्ट डिज़ाइन प्रोसीजर, द नेक्स्ट पॉइंट इज इम्पेरिकल रिलेशंस फॉर डिटरमाइनिंग द डिज़ाइन ऑफ बॉडी। एंड फर्स्ट इम्पेरिकल रिलेशन इज डायमीटर ऑफ बॉडी एट टॉप सेक्शन, एंड इट इज डिजिग्नेटेड एज डी फाइव। एंड द इम्पेरिकल रिलेशन फॉर सेम इज 1.5 टाइम्स ऑफ D2 विच वी हैव कैलकुलेटेड इन प्रीवियस एक्सप्रेशन। पुट द वैल्यू ऑफ D2 मल्टीप्लाई बाय 1.5 एंड वी विल गेट द वैल्यू ऑफ D5 दैट इज डायमीटर ऑफ बॉडी। दैन द सेकेंड रिलेशन इज थिकनेस ऑफ बॉडी, इट इज रिप्रेजेंट एज T3 विच इज इक्वल टू 0.25 टाइम्स DO द डायमीटर आउटर डायमीटर ऑफ स्क्रू। थर्ड पॉइंट इज D6 मीन्स इनर डायमीटर ऑफ एट द बॉटम सेक्शन ऑफ स्क्रू बॉडी विच इज इक्वल टू 2.25 इंटू D2। दैन द फोर्थ पॉइंट इज आउटसाइड डायमीटर एट बॉटम ऑफ स्क्रू बॉडी विच इज डेजिग्नेट एज D7 एंड इट इज इक्वल टू 1.75 टाइम्स ऑफ D6। एंड द सेकेंड लास्ट पॉइंट इज थिकनेस ऑफ एट द बेस सेक्शन, इट इज रिप्रेजेंट एज T2 विच इज इक्वल टू 2 टाइम्स ऑफ T1
and the T1 value which we have calculated from collar of nut. And the fifth point is height of body, that is HB. It is equal to HB is equal to maximum lift, जो स्क्रू जैक है वो मैक्सिमम कितना लिफ्ट होगा, प्लस हाइट ऑफ नट एच वैल्यू, ये हमने डिटरमाइन की थी एन मल्टीप्लाई बाय पी से, प्लस 100 mm एक्स्ट्रा फॉर क्लियरेंस. तो इसका एच बी का एक्सप्रेशन हो जाएगा एच बी इज इक्वल टू एच एल प्लस एच प्लस 100. After that, the last point is buckling load of screw, and the equation for buckling load is WCR is equal to AC into sigma YC in a bracket 1 minus sigma of YC divided by 4C into pi square into E multiplied by L by K square, and the value of constant are C is equal to 0.25, K is equal to radius of gyration, that is 0.25 into DC, sigma of YC, that is yield point stress, L is equal to unsupported length of screw, AC is equal to pi by 4 DC square, that is cross section area of screw, which we have calculated in first expression also. E is equal to, this capital E is equal to modulus of elasticity, and factor of safety against the buckling failure is NCR is equal to WCR divided by value of W. Okay, this is the expression for buckling, and you have to write all the equations, all the expressions in your notebook carefully. This is the design procedure for screw jack. Thank you.